आप देख रहे हैं अल्फा डिफेंस हिंदी में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडियन आर्मी की सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम जो जैसलमेर में मिसफायर हुई हैं उनके बारे में। लोकल मीडिया के माध्यम से हम लोगों को इन्फॉर्मेशन मिली है कि इंडियन आर्मी की एक एक्सरसाइज के दौरान 3 मिसाइल सिस्टम मिसफायर हुई हैं, जिनमें से 2 का मलबा उनको मिल चुका है और 1 का मलबा अभी तक मिला नहीं है। लोकल मीडिया के माध्यम से जो फोटोग्राफ शेयर की गई हैं, उनको एनालाइज करने के बाद में ये समझ में आता है कि ये सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स हैं और फोटोग्राफ्स को अगर आप मैच करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये बेसिकली 2K12 का मिसाइल सिस्टम है, जिसको इंडियन आर्मी के लिए सोवियत यूनियन से अक्वायर किया गया था। ये काफी विंटेज सिस्टम है, लेकिन अभी भी इनकी इफेक्टिवनेस को देखते हुए इनको इंडियन आर्मी यूज कर रही है। हालांकि आने वाले समय में इन सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स को क्विक रिएक्शन सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम से रिप्लेस कर दिया जाएगा। पब्लिकली अवेलेबल इन्फॉर्मेशन के हिसाब से इस समय इंडियन आर्मी के पास में 180 यूनिट ऐसी सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स अवेलेबल हैं। वैसे तो ये सिस्टम इतने पुराने हैं कि इनका प्रोडक्शन बंद हुए लगभग 50 साल हो चुका है, लेकिन इंडियन आर्मी के ये सिस्टम धीरे धीरे DRDO की मदद से अपग्रेड किए जाते रहे हैं। लेकिन विंटेज सिस्टम्स के साथ में बहुत ज्यादा चेक्स, बैलेंसेस और सेफ्टी फीचर्स ऐड नहीं किए जाते थे। यही कारण है कि इस तरीके के मिसफायर मुझे बहुत ज्यादा सरप्राइज नहीं करते हैं। हालांकि आपको यहाँ पर यह भी समझना होगा कि बहुत सारे लोग इस सिस्टम को आकाश बताएंगे, क्योंकि काफी हद तक मिसाइल सिस्टम देखने में बाहर की तरफ से आकाश जैसी दिखाई देती है और इसी वजह से मेरे लिए ये वीडियो बनाना बहुत ज्यादा जरूरी था। अगर इस सिस्टम की स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो इसमें यूज होने वाली हर एक मिसाइल लगभग 600 किलोग्राम की होती है और इसमें लगभग 60 किलोग्राम का पेलोड होता है। अगर मिसाइल के प्रोपल्शन सिस्टम की बात की जाए तो इसमें इंटीग्रल रॉकेट मोटर का प्रयोग किया जाता है, जिसमें रैमजेट बूस्टर और सस्टेनर मोटर होती है। ये अपने टारगेट को लगभग 24 किलोमीटर की रेंज पर मार सकता है और सेल्फ प्रोपेल्ड चैसी के ऊपर माउंटेड होने के चलते ये आर्मर्ड कॉलम्स के साथ में आसानी से मूव भी कर सकता है। ओवरऑल कॉन्सेप्ट के तौर पर यह सिस्टम काफी बेहतरीन सिस्टम है, लेकिन जैसा कि हम लोगों ने वीडियो में आपको पहले भी बताया है कि ये एक बहुत ही पुराना सिस्टम है, जिसका प्रोडक्शन स्टॉप हुए लगभग 50 साल हो चुके हैं। वहीं दूसरी ओर रशिया ने इसका एक इम्प्रूव वेरिएंट बनाकर उसको ऑलरेडी यूज करना काफी पहले शुरू कर दिया था। यानी कि इट्स हाई टाइम इंडियन आर्मी इस सिस्टम को रिटायर करके इंडिजिनस तरीके से डेवलप की गई सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम QRSAM को अपने बेड़े में शामिल करें और मॉडर्न सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स को अपने आर्मर्ड फॉर्मेशन के साथ में मूव करें। वैसे फिलहाल के लिए यहाँ पर ये अच्छी न्यूज है कि 2 मिसाइल सिस्टम ऑलरेडी रिकवर कर ली गई हैं और इन मिसाइल सिस्टम्स के चलते कोई भी जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। लेकिन तीसरी मिसाइल सिस्टम अभी तक रिकवर नहीं की गई है, जो चीजों को कॉम्प्लिकेट करता है। इसके अलावा अभी तक इंडियन आर्मी की तरफ से ऑफिशियली कोई बात नहीं कही गई है और इसी वजह से हम लोगों को वेट करना पड़ेगा ये समझने के लिए कि एग्जैक्टली यहाँ पर हुआ क्या है। वैसे अगर सिचुएशन को बाहर की तरफ से एनालाइज किया जाए तो आपको पता है कि एक टिपिकल 2K12 लॉन्चर में 3 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम होती हैं और इस समय जो मिसफायर मिसाइल का नंबर बताया गया है वो 3 का है, यानी कि एक टिपिकल लॉन्चर यहाँ पर मिसफायर किया है और उसकी तीनों मिसाइल सिस्टम मिसफायर हुई हैं। पिछले कुछ समय से इंडियन आर्मी की तरफ से अपने विंटेज सिस्टम्स को उनकी लिमिट्स के बाहर पुश किया जा रहा है, क्योंकि उनकी तरफ से कोशिश की जा रही है कि इन सिस्टम्स की एक्सट्रीम लिमिट्स को आइडेंटिफाई किया जाए और क्योंकि ये सिस्टम ऑलरेडी पुराने हो चुके हैं तो इनको इनके फुलेस्ट पोटेंशियल पर यूज करके तब जाकर इनको डिस्कार्ड किया जाए। एनीवेज, जैसे ही ये स्टोरी और ज्यादा डेवलप होगी हम लोग आपके साथ में और इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। फिलहाल के लिए हमारे पास केवल इतनी ही इन्फॉर्मेशन है, लेकिन हम लोगों को ये वीडियो बनाना जरूरी था क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे लोग इसको आकाश मानकर सोशल मीडिया पर हल्ला मचाना शुरू कर चुके हैं। लेकिन एटलीस्ट अब आपको ये पता है कि यहाँ पर जो सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम यूज की गई थी वो आकाश नहीं थी। इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए अल्फा डिफेंस। जय हिंद।